एक सैनिक शहीद होता है तो आपने कभी सोचा है कि उसके परिवार, उसकी माँ पे क्या बीतती है? उसे मैं दो पंक्तियों में समझाना चाहूंगा कि जिस दिन तू शहीद हुआ ना जाने किस तरह तेरी माँ सोई होगी, कि जिस दिन तू शहीद हुआ ना जाने किस तरह तेरी माँ सोई होगी। मैं तो बस इतना जानूं कि वो गोली तेरे सीने में उतरने से पहले रोई होगी। मैं तो बस इतना जानूं कि वो गोली तेरे सीने में उतरने से पहले रोई होगी। सुप्रभात। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं सर्वेश सिंह आप सभी के सामने एक कविता प्रस्तुत करने आया हूं और मेरी कविता एक वीर सिपाही की है। कविता शुरू करने से पहले मैं आपको उसकी भूमिका समझाना चाहूंगा। एक शिवराम नाम का वीर सैनिक था। वो राजस्थान के झुंझुनू गांव में रहता था। उनकी पत्नी का नाम सुनीता था और वो 9 महीने की गर्भवती थी। शिवराम आतंकियों के साथ मुठभेड़ में मारे गए और वे शहीद हो गए। और जब उनकी पत्नी को पता चला कि उनके पति का शव लाया जा रहा है तो वो खुद से ही चली आई उस शव को खंदा देने के लिए। इस समय पर यह कविता सामने आती है जो ना तो उनकी पत्नी ने गाया है, ना तो उनके पिता ने गाया है और ना उनके भाई ने गाया है। ये कविता उस छोटी सी नन्ही सी जान ने खाया है जिसने अभी तक जन्म भी नहीं लिया है। ये कविता उस छोटी सी जान ने गाया है जिसने अभी तक आंखें भी नहीं खोली है। आइए देखते हैं कि वो क्या कहता है। एक किलकारी बोली नियति से कि आंसू न बहाओ ना भीगने दो नयन को। एक किलकारी बोली नियति से कि आंसू न बहाओ ना भीगने दो नयन को। वेदना और करुणा का भाव मत लाओ। मैं कहना चाहता हूँ वतन को कि मैंने अब तक आंखें नहीं खोली है, कि मैंने अब तक आंखें नहीं खोली है और माता पिता के संबोधन की भाषा नहीं बोली है। लहू का रंग क्या होता है मैंने जाना नहीं है। लहू का रंग क्या होता है मैंने जाना नहीं है। मैं गठित हूँ मैंने ये माना नहीं है। मैं गठित हूँ मैंने ये माना नहीं है। अरे मुझसे ज्यादा भाग्यशाली होगा कौन बताओ तो। अरे मुझसे ज्यादा भाग्यशाली होगा कौन बताओ तो। अरे मुझसे ज्यादा गौरवशाली होगा कौन दिखाओ तो। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने कभी पीठ न दिखाई। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने कभी पीठ न दिखाई। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने दुश्मनों पे गोलियां बरसाई। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने दुश्मनों पे गोलियां बरसाई। मैं उस पिता की संतान हूँ जो तिरंगे की शान में खड़ा रहा। मैं उस पिता की संतान हूँ जो तिरंगे की शान में खड़ा रहा। मैं उस पिता की संतान हूँ जो देश की आन में अड़ा रहा। मैं उस पिता की संतान हूँ जो देश की आन में अड़ा रहा। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने कसम खाई हिंदुस्तान की। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने कसम खाई हिंदुस्तान की। मैं उस पिता की संतान हूँ जिसने जान न बख्शी आतंकी कामरान की। जब उसके पिता का शव घर लाया जाता है तो कहता है कि वो अमृत की बेदी है ना कि चिता है। वो अमृत की बेदी है ना कि चिता है। गर्व है कि शहीद मेरे पिता है। गर्व है कि शहीद मेरे पिता है। आइए देखते हैं कि वो अपने माँ के लिए क्या कहता है। कहता है कि माँ तुम सीमा पर ना गई पर कितनी महान हो गई। माँ तुम सीमा पर ना गई पर कितनी महान हो गई। तुम ना रही तुम हिंदुस्तान हो गई। तुम ना रही तुम हिंदुस्तान हो गई। अरे भीग गई वतन में जब करोड़ों की पलके। अरे भीग गई वतन में जब करोड़ों की पलके। ओ वीरता की प्रतिमूर्ति पर तुम्हारे आंसू न झलके। ओ वीरता की प्रतिमूर्ति पर तुम्हारे आंसू न झलके। वेदना और चेतना की साहस और गाथा तुम में समाई। वेदना और चेतना की साहस गाथा तुम में समाई। जब पिता का अस्थि कलश उठाने तुम स्वयं चली आई। जब पिता का अस्थि कलश उठाने तुम स्वयं चली आई। अरे जिस देश में मर मिटने को मेरे पिता की जवानी खड़ी हो। अरे जिस देश में मर मिटने को मेरे पिता की जवानी खड़ी हो। जिस देश में मेरे माँ की शक्ति की कहानी बनी हो। जिस देश में मेरे माँ की शक्ति की कहानी बनी हो। मत समझना मैं किसी शोक में हूँ। मत समझना मैं किसी शोक में हूँ। गर्व है माँ कि मैं तेरी कोख में हूँ। गर्व है माँ कि मैं तेरी कोख में हूँ। गर्व है माँ कि तेरी राष्ट्रभक्ति का जुनून मुझ में है। गर्व है माँ कि तेरी राष्ट्रभक्ति का जुनून मुझ में है। गर्व है माँ कि पिता की शक्तियों का खून मुझ में है। गर्व है माँ कि पूरा का पूरा हिंदुस्तान मुझ में है। गर्व है माँ कि सुनीता और शिवराम मुझ में है। गर्व है माँ कि सुनीता और शिवराम मुझ में है। जाते जाते मैं दो और पंक्तियां कहना चाहूंगा कि जमाने में मिले हैं आशिक कई। अरे जमाने में मिले हैं आशिक कई
मगर वतन से खूबसूरत कोई सनम नहीं होता। अरे नोटों में लिपट कर मरे हैं कई, मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई कफन नहीं होता। मगर तिरंगे से खूबसूरत कोई